कहाँ जा रही हैं? अब हम जा रहे हैं जकार्ता, बंदूक से जकार्ता जा रहे हैं। ट्रेन हमारी आ गई है हाँ, ये और हमारे बस हमारे कुली भाई ये हैं। पोर्टर कराए हुए हैं, वो हमारा सामान लेके आगे जा रहे हैं। इसमें हमें सामान की कोई फिक्र नहीं है। वो बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह लोग। बहुत, यहाँ लोग बहुत अच्छे हैं और बहुत खुशी खिलाक हैं। और हमारा सारा सामान ये सेट करके हमें बिठा के आराम से जाएंगे। हम टेंशन फ्री हैं, इस वक्त खुश हैं, खुश हैं। और तकरीबन 3 घंटे में हम और 3 घंटे में हम जो है ना जकार्ता इंशाल्लाह पहुंच जाएंगे। और सफ़र भी रास्ते का आते हुए तो बड़ा हसीन था, जाते हुए भी इंशाल्लाह कैसी हो। अभी भी हवा चल रही है, मौसम बड़ा अच्छा है, इंजॉय करते हैं।